Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Success Grammar High School, Nursery to 10th Class, Mini Tank Bund Road, Ramaya Bali, Mehboob Nagar. Shri Chaitanya Degree and PG College. Admissions are open, Timanna Complex, Raichur Road, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। ईद उल अज़हा के पेश नज़र आज ईद का वक्फ़ रहमानिया पर नमाज ईद उल ज़ुहा के लिए तैयारियों का आगाज हुआ। इस ज़मन में केसी नरसिम्लू सदर नशीन बल्दिया ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा रुकने वक्फ़ तहफ़ कमेटी मोहम्मद तकी हुसैन तकी सदर इंतजामी कमेटी ईदगाह के हमरा कमिश्नर बल्दिया प्रदीप कुमार हाफिज इदरीस सिराजी सेक्रेटरी ईदगाह कमेटी ख्वाजा पाशा मुकामी काउंसलर राशिद खान नुमाइंदा काउंसलर अहदेदारान ईदगाह कमेटी मोहम्मद गौस पाशा खादर पाशा मोहम्मद जावेद मोहम्मद पाशा अराकीन ईदगाह कमेटी ने ईदगाह पहुँच कर इंतजामात का जायज़ा लिया। इस मौके पर केसी नरसिम्लू सदर नशीन बल्दिया ने कहा कि रियासती वजीर डॉक्टर विश्वनिवास गौड़ की हिदायत पर शहर के तमाम ईदगाहों की सफाई का काम महकुमा बल्दिया की जानिब से अंजाम दिया जा रहा है। इस तरह ईदगाह वक्फ रहमानिया में भी वसी पैमाने पर इंतजामात किए जा रहे हैं। ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा ने कहा कि ईद उल अज़हा के मौके पर वसी तर इंतजामात किए जा रहे हैं। मोहम्मद तकी हुसैन सदर ईदगाह कमेटी ने कहा कि डॉक्टर वी श्रीनिवास गौड़ रियासती वजीर बराए आबकारी की हिदायत पर आज से महकुमा बल्दिया ने ईदगाह की सफाई के काम का आगाज़ हुआ है। इन्होंने मज़ीद कहा कि नमाज ईद अल अदा के लिए ईदगाह खुसूसी इंतजामात किए जा रहे हैं और नमाज ईद अल अदा ठीक 9 बजे अदा की जाएगी। मोहम्मद तकी ने मुसलमानाने महबूब नगर से अपील की, यहाँ बा पाबंदी वक्त बावजू अपने अपने मुसल्ले के साथ ईदगाह पहुँचे ताकि बिना किसी ताखीर नमाज का आगाज़ किया जा सके। देखिए ये रिपोर्ट, प्योर रिपोर्ट, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स। बकरीद पंडग संदर्भंग ईदगाह दर्शन जरिए इकड़ मैं शानिटेशन डिपार्टमेंट वो मुनपल कमीशनर गारु अंदर राव जी कमटी ईदगाह कमटी प्रेसिडेंट गारी मैं कार्यदर्शक मन वाकआउट चेयरमैन अरमर पाशा गारी कौनसलर पाशा गारी राशिद खान गारी ఈదిగా కమిటీ మెంబర్లకు అందరికీ పండుగ సందర్భంగా శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తున్నాం। ఈరోజు ఇలాంటి తెలంగాణ ప్రభుత్వం వచ్చినాక అన్ని పండుగలను అధికారికంగా మంచిగా జరుపుకోవాలని హిందూ ముస్లిం బాయ్ బాయ్ అన్నట్లు ఈ మంచి పండుగ వాతావరణం కల్పించాలని ఒక ముఖ్య ఉద్దేశంతో ఈరోజు ఈదిగాను సందర్శించడం జరిగింది। ఇక్కడ ఏమేమి వసతులు గత సంవత్సరం ఏ విధంగా చేసినారో ఈ సంవత్సరం కూడా ఎలాంటి ఇబ్బంది కాకుండా మంచిగా పండుగ వాతావరణం కల్పించి ఇక్కడ నమోదు చేసుకోవడానికి అన్ని వసతులు కల్పించడానికి మా మున్సిపాలిటీ కమిషనర్ గారి కానీ మా కౌన్సిల్ తరఫున అన్ని చర్యలు తీసుకోవడం జరిగింది। ఈ యొక్క ఈదిగా కాకుండా ఎక్కడెక్కడైతే ఈదిగాలు ఉన్నాయో మహబూబ్నగర్ పట్టణంలో అన్ని ఈదిగాలలో ఏ సమస్య ఉన్నా మా దృష్టికి వచ్చినాయి। ఆ సమస్యలను కూడా మేము అన్ని ఈ పండుగ సందర్భంగా అందరం కలిసికట్టుగా పనిచేసుకొని ఈ పండుగను హిందూ ముస్లిం బాయి బాయిగా ఉండేటట్లు చేసుకుంటామని తెలియజేస్తా ఉన్నాం। మంత్రి గారు కూడా ముస్లింల కానీ మైనార్టీలు కానీ అన్ని వర్గాల ప్రజలను సమానంగా చూస్తున్నాడు। అన్ని అభివృద్ధి పనులు కూడా మన పట్టణం కూడా దినదిన అభివృద్ధి చెందుతుంది। ఈరోజు మన పట్టణంలో గతంలో తాగడానికి కూడా నీళ్ళు లేకుండే తెలంగాణ రాష్ట్రం వచ్చిన మామనాల్లో ఆల్టర్నేట్ డే నీళ్ళు కూడా దాపడం జరుగుతుంది। ఈ మామనార్ కూడా ఒక జంక్షన్ కూడా లేక జంక్షన్లు కూడా సుందరీకరణ చేస్తూ ఉన్నాం। ఈరోజు ట్యాంక్ బండ్ కానీ మిలిషియన్ పరామం కానీ బైపాస్ రోడ్ కానీ డబుల్ బెడ్రూమ్ అన్నీ అంటే ఈ తెలంగాణ రాష్ట్రం వచ్చినాకనే మొన్ననే దశాబ్ది ఉత్సవాలు జరుపుకొని 9 సంవత్సరాలు పూర్తి చేసుకొని 10వ సంవత్సరంలో ఈ 10 సంవత్సరం కాలం పాటు మనం ఏమేమి అభివృద్ధి చేయాలి అది కూడా ప్రజలకు మన శిల్పారామంలో ప్రతి ఒక్క శాఖ తరపున చేయడం జరిగింది। మీకు అందరికీ తెలుసు ఖచ్చితంగా తెలంగాణ రాష్ట్రం మన ముఖ్యమంత్రి గారు గంగా జమున తైసీబ్ అనే ఒక నినాదంతో ముందుకొస్తే అది మంచి ఎవరైతే బీదోళ్ళు ఉన్నారో ఈరోజు మహబూబ్నగర్ పట్టణంలో గతంలో 7,000 పింఛన్లు వచ్చేది ఈరోజు 2,000 పింఛన్లు అంటే తెలంగాణ రాష్ట్రం వచ్చినాక ఇవన్నీ సాధ్యమైందని ఒకసారి తెలియజేస్తూ ఈ పండుగను అందరూ కుల మతాలకు అతీతగా అందరం బాయ్ బాయ్ అని మంచి వాతావరణంలో పండుగలను జరుపుకోవాలి। ఈ మెసేజ్ పాలమూరు పట్టణంలో ఈ రంజాన్ కావచ్చు బక్రీద్ కావచ్చు విజయదశమి కావచ్చు క్రైస్తవుల పండుగ కావచ్చు అన్ని పండుగలను అంత అన్నదమ్ములుగా సోదరభావంతో మెలుగుతారని ఒక మంచి మెసేజ్ మన మామనాడు పట్టణం నుంచి ఇవ్వాల్సిందిగా కోరుకుంటూ ఈ అవకాశం ఇచ్చినందుకు పండుగ మరొకసారి అడ్వాన్స్గా బక్రీద్ పండుగ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తా ఉన్నాను।
ईद की नमाज से पहले ये ईदगाह को हर तरीके से साफ सफाई करने के लिए हमारे हरदिल अजीज खायद मिस्टर सिंदबाद गौड़ साहब के हुकुम पर हमारे म्यूनसिपल चेयरमैन साहब और म्यूनसिपल कमिश्नर और यहाँ का म्यूनसिपाल्टी का अमला पूरा यहाँ पर एक 50 आदमी तक है सो कि इसके साफ सफाई के लिए इंतजाम के लिए यहाँ पे मौके पर काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी की बात है कि हमारे महबूब नगर का स्टाफ जो म्यूनसिपाल्टी का है हमारे चेयरमैन के सी नरसिम्हलु साहब की निगरानी में और कमिश्नर प्रदीप कुमार की निगरानी में और ईदगाह कमेटी वालों की निगरानी में मेंबरान की निगरानी में ईदगाह के इंतजाम को खतियत देते हुए अच्छे से अच्छे तरीके से लोगों को सहूलत पहुंचाने के लिए काम कर रहे हैं। लिहाजा मैं ईदगाह कमेटी वालों को मुबारकबाद पेश करता हूं और आने वालों के लिए जो सहूलत का इंतज़ाम किया जा रहा है उसके लिए मैं यहाँ पर म्यूनसिपाल्टी और जो जो लोग भी इंतजाम में लगे हुए हैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। हमारे रियासती वज़ीर डॉक्टर वी सिन्हा गौड़ साहब रियासती वज़ीर बरए आबकारी सेहत व सकाफत की हिदायत पर आज महकमे बल्दिया की जानिब से ईदगाह वक्फ़े रहमानिया पर ये नमाज ईद उल अज़हा के लिए इंतजाम किए जा रहे हैं। मैं मिनिस्टर साहब का मौनून मशकूर हूँ कि उन्होंने बैरून रियासत रहते हुए भी ईदगाह का ख्याल किया और महकमे बल्दिया को हिदायत दी कि वहाँ पर इंतजाम किए जाएँ। और मैं जनाब चेयरमैन बल्दिया के सी नरसिम्हलु कमिश्नर बल्दिया प्रदीप कुमार साहब मुकामी कौंसलर ख्वाजा पाशा साहब और हमारे वक्फ कमेटी के चेयरमैन जनाब अनवर पाशा साहब वगैरह का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आज यहाँ पहुँच कर राशिद खान कौंसलर और हमारी कमेटी के भी तमाम मुद्देदारान हाफिज़ इदरीस साहब जनरल सेक्रेटरी गौस पाशा साहब खाजिन हमारे अरकिन जनाब खादर पाशा साहब हमारे पाशा साहब जावेद साहब मिर्ज़ा एजाज वगैरह सब जो है सब यहाँ पर आए हैं और इंतजाम में हिस्सा ले रहे हैं। नमाज ईद उल अज़हा ठीक 9 बजे अदा की जाएगी और उसके लिए वसी तरह इंतजाम किए जा रहे हैं। मैं तमाम शहरियाने हमनगर से बिलखसूस मुसलमानों से अपील करता हूँ कि वो अपने साथ आप बावजू ईदगाह को आएँ अपने साथ मुसल्ले लेकर आएँ और यहाँ पर फिर भी ईदगाह की जानिब से माहौल इंतजाम किया जा रहा है। ज़ईफ़ लोगों के लिए कुर्सियों का भी एहतमाम रहेगा नमाज़ पढ़ने के लिए और जो भी इंतजाम इंशाल्लाह करने हैं वो हम कर रहे हैं। और मैं तमाम शहरियों से मैं फिर एक बार अपील करता हूँ मुसलमानों ने हमनगर से अपील करता हूँ कि वो कुर्बानी के मामले को लेकर जल्दी किसी मस्जिद में नमाज़ अदा ना करें। ईद उल अज़हा ईद की नमाज़ अगर ईदगाह पर ही अदा करें इसमें अजर ज़्यादा होगा। लिहाजा मैं चाहता हूं कि आवाम कसीर तादाद में ईदगाह वक्फ़े रहमानिया आकर ईद उल अज़हा की नमाज़ अदा करें। मैं फिर एक बार आपको बताना चाहता हूं कि नमाज ईद उल अज़हा ईदगाह वक्फ़े रहमानिया पर ठीक 9 बजे होगी इंशाल्लाह। उससे वक्त आगे नहीं बढ़ेगा बराबर वक्त पर नमाज़ अदा की जाएगी। और मैं तमाम जो यहाँ पर आज महकमे बल्दिया के ज़िम्मेदारान हो जो भी लोग यहाँ पर आज काम करें तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ और बिलखसूस हमारे सिन्हा गौड़ साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज के इंतजाम के लिए महकमे बल्दिया को हिदायत दी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हमारे जनाब डॉक्टर वी श्रीनिवास गौड़ साहब ने कहा कि हमारे काउंसलर्स को और हमारे चेयरमैन साहब को जाकर ईदगाह का मायना कीजिए और क्या काम हो रहा क्या नहीं हो रहा जाके देखना इमीडिएटली जो भी काम नहीं हो रहा जाके सामने ठहर के कराओ बोल के उन्होंने हमारे बोले तो हम बराबर आके काम करा रहे हैं। और हर साल बराबर हमारे जनाब सिन्हास गौड़ साहब जब से हमारा तेलंगाना हुकूमत है 9 साल से हमारी गवर्नमेंट TRS गवर्नमेंट है जब से हमारा डेवलपमेंट अच्छा है ईदगाह के लिए हम जनाब सिन्हास गौड़ साहब का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। वैसे चेयरमैन साहब का कमिश्नर साहब का भी इन्होंने हमारे जो ईदगाह को जो तहज्जुद दे के हमारे जनाब सिन्हास गौड़ साहब ने इतना फंड भी हमारे ईदगाह को दिए और वैसे भी रिसेंटली एस्टिमेट्स भी हो गए 1 करोड़ रुपये हमारे जनाब सिन्हास गौड़ साहब हमारे यहाँ ये फंक्शनल के लिए ईदगाह के प्लेस में फंक्शनल के लिए 1 करोड़ रुपये मंजूर करें। आके जनाब हमारे कमिश्नर साहब भी हमारे चेयरमैन साहब भी देखें हम तहे दिल से हम पूरे मुसलमान भाइयाँ जनाब सिन्हास गौड़ साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। एस्टिमेट्स हो गए इंशाल्लाह अन करीब में फंक्शन हाल भी बन जाएगा अल्लाह ताला ने चाहा तो हम अच्छी फिर मेजॉरिटी से पूरे मुसलमान भाइयाँ हमारे सिन्हास गौड़ साहब को तहे दिल से हम जिताएंगे आमीन।
नाजरीन आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं। और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज अपडेट्स।